रिक्वेस्ट करता हूँ जिसने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है वो अभी सब्सक्राइब कर और बिल का आइकन बता दे हमारी वीडियो तक पहुँच जाए। शुक्रिया। ये वाला जगह जो है इसको काफ़ी जंग लगी थी, तो उसने हमने और काफ़ी डैमेज था, तो हमने उसको दोबारा से रिपेयर करवा दी। दूसरा शीट है उस पर लगा दी, जंग वो निकल के और फिर अच्छी से डेंट करवा दी है। मैं आपको बाद में दिखा दूँगा उसको। ये जगह जो है आपको वो पता भी नहीं चलेगा कि ये दोबारा से रिपेयर हुआ है। और ये एक दूसरा जगह जो टायर के करीब है, ये भी मैंने उसको दूसरा शेड लगाई होल्ड कर ली है। उसको भी कभी ये भी खराब थी, तो सोचा उसको भी दोबारा से रिपेयर कर लेते। और बाकी जो लाइट्स है ग्लासेस है वो हमने निकाले ताकि सारे जो पेन है अपनी अपनी जगह पर पहन जाएंगे।